इस एसी को यहाँ पे इंस्टॉल करना है। जस्ट पर्दे के ऊपर कस्टमर का कहना है। ये देखिए हम लोग यहाँ पे प्लेट लगा रहे हैं। फटाफट प्लेट लगा दिया, वाटर लेवल लगा के प्रॉपर। ये इंडोर यूनिट है, कनेक्शन कर लिया फटाफट। ये देखिए इंडोर टंग गया है ना। अब बाहर से दिखाते, ये देखिए पाइप यहाँ लाके दिया हुआ है। यहाँ पे आउटडोर यूनिट लगाया हुआ है, यहाँ से पाइपिंग प्रॉपर करके फिट कर दिया है। कोई कमी हो तो आप लोग बताएं।